फिर से एक बार आपका स्वागत है आपका अपना YouTube चैनल लॉजिकल पे। और आज आपके लिए लाए हैं सूर्या स्मार्ट की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। शायद ही आप इसका एक्सपेक्ट करेंगे, मगर आपको जानकारी दे दूं ये आपका बहुत काम का चीज है, तो इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। Please wait while your transaction is processing. तुम्हारा लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा, तुमसे ना हो पाएगा। तो दोस्तों ये है सीरिया क्रिस्टल 3 बर्नर कुकटॉप। जैसे मैंने पहले आपको बताया कि ये आपका बहुत ही काम का चीज़ है। हाँ ज़रूर दोस्तों, ये है किचन का किंग, यानी आपका गैस ओवन। ओके, तो दोस्तों इस गैस ओवन का तो अनबॉक्सिंग करके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि गैस ओवन के अंदर क्या रहता है। तो इसको फास्ट फॉरवर्ड में हम अनबॉक्सिंग पहले कर लेते हैं। तो जैसे दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैंने ऑलरेडी इसका अनबॉक्सिंग कर लिया। इसको पहले फिट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये है आपका खूबसूरत सा कुकटॉप जो कि आपके स्क्रीन पे आ रहा है। ये बिल्कुल एक क्रिस्टल सीट का है। पहले आपको जानकारी दे दूं, ऊपर वाला शीशा नहीं है, ये फाइबर है। जैसे यहाँ पे आप बेंडिंग देख पा रहे हैं, और ये है बड़ा वाला बर्नर जिसमें से आपका ज्यादा आग निकलता है। जो नॉर्मल 2 बर्नर वाला रहता है, इसमें वो छोटा वाला जो रहता है, ये जो बर्नर है वो छोटा वाला है। और जैसे मैंने आपको बताया था 3 है, ये एकदम छोटा वाला, मगर ये बहुत भारी है, मगर वो दोनों इससे हल्का है। आग बंद करके भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट ISO सर्टिफाइड है। आप देख लीजिए, ISO 9001 2008 इसका सर्टिफाइड जो ईयर है 2008 है, और यहाँ पे पूरा जानकारी दिया हुआ है। और ये जो गैस ओवन है, इसके ऊपर वारंटी भी मिलता है। तो ये है गैस ओवन का पीछे का पार्ट ज़्यादा कुछ नहीं है, मगर जो कुछ भी है यहाँ पे जो आप वायर देख, इस वायर का जो है नॉर्मल जो ट्रेडिशनली जो हम लोगों का गैस ओवन रहता है, वहाँ पे आपको गैस लाइट यूज़ करना पड़ता है, लाइटर यूज़ करना पड़ता है। तो इसमें लाइटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से स्पार्क निकलने के बाद आपका जो बर्नर है उसमें आग लगेगा। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पे थोड़ा बर्न टेस्ट कर लेते हैं। देखिए, मैंने कोई भी लाइटर का यूज़ नहीं किया, मेरा बर्नर जल चुका है। और अभी तो लाइटिंग कंडीशन में है, मैं इस बाद में लाइट को बंद करके भी आपको फ्लेम दिखाएंगे। पहले तीनों को जला के दिखा देते हैं कि इसका फ्लेम हर टाइम एक सा रहता है या नहीं, क्या ये ओवन आपको लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि आपका घर का जो पुराना ओवन है उसको आप चेंज करने का, तो अब 100% इसको ले सकते हैं, क्योंकि मैं इसको ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ, और यूज़ करने के बाद मैं एज ए कस्टमर फुल्ली सेटिस्फाई हूँ। मेरी तरफ से ये आपको रिकमेंडेड है, आप ले सकते हैं। इसका कीमत ज़्यादा नहीं है, इसका कीमत है सिर्फ 1600 रुपये। तो अभी का जो करंट प्राइस है, आपको जानना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ रहा हूँ, आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। अगर ज़रूरत पड़े तो आप ले सकते हैं। और इसका जो गैस ओवन है, इसका 2 कलर वेरिएंट में आता है, एक ब्लू और एक रेड। मैंने रेड वाला चूज़ किया है, आप ब्लू भी चूज़ कर सकते हैं। मेरी तरफ से आपको रिकमेंडेड है, अगर आपके घर में ज़रूरत है तो आप ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम और भी अनबॉक्सिंग करें, तो आप सजेस्ट कीजिए आप किस चीज़ का अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं और रिव्यू देखना चाहते हैं। और सिर्फ इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप जिसका भी रिक्वेस्ट करेंगे वो जो प्रोडक्ट है वो हर किसी का